हाय, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम सर्दी खांसी और ज़ुकाम इसका इलाज कैसे करें उसके बारे में इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए तुलसी के पत्ते, अदरक, शहद और एक कटोरी। अब हम क्या करेंगे, पहले हमें तुलसी का रस निकाल के लेना है, जो मैंने ऑलरेडी निकाल के रखा हुआ है। तो अब मैं वो 1 चम्मच ले लूँगी। तो इस तरह से हमें तुलसी का रस लेना है। और 1 चम्मच हमें लेना है अदरक का रस, जो वो भी मैंने पहले से निकाल के रखा हुआ था। तो 1 चम्मच में अदरक का रस डालूँगी इसमें। और इसके बाद हमें आधा चम्मच शहद का लेना है। तो ये आधा चम्मच शहद में डाल रही हूँ। और ये तीनों चीज़ों को हमें मिलाना है इस तरीके से। और इसे लेने के बाद आपकी सर्दी खांसी और ज़ुकाम तुरंत ठीक हो जाएगा। अगर मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें।